हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं राजीव ब्लॉग्स राइडर यूट्यूब चैनल। तो गाइस, आज मैं माइक टेस्ट करने वाला हूँ गाइस। ये अभी मैं माइक से बोल रहा हूँ गाइस, ब्लूटूथ माइक, जो मुझे पड़ा है 208 रुपया। 208 रुपया में मैंने ख़रीदा है ब्लूटूथ हेडफोन। इसको अभी कनेक्ट किया गाइस। अभी विदाउट कनेक्ट और कनेक्ट करके देखते हैं कितना फ़र्क आता है। तो चलते हैं। हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून ऑल ऑफ यू। वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं राजीव ब्लॉग्स राइडर यूट्यूब चैनल। तो आई होप आप सब बढ़िया होंगे और बढ़िया ही रहना। तो गाइस, समझ रहे हो आप समझ रहे हो। गाइस, मैं अभी कोई ब्लॉग वीडियो या कोई राइडर वीडियो नहीं बना रहा हूँ। फटा करते तुम लोग का टाइट हुआ होगा अभी, तो रुको जरा, सबर करो। आज मैं हेडफोन टेस्ट करने वाला हूँ गाइस। मैंने मीशो से 208 रुपये वाला हेडफोन मंगाया था गाइस और आ गया है। आज 9 तारीख है गाइस। मैं 1 तारीख को मंगाया था, आज 9 तारीख आ गया है। देखो, ये वाला हेडफोन है गाइस। 208 रुपये पड़ा मुझे मीशो से। तो इससे आज हम वीडियो बनाएगा गाइस। तो ये हेडफोन कैसा लगा आप सबको कमेंट में ज़रूर कुछ ना कुछ लिख के भेज देना गाइस। तो चलते हैं माइक हेडफोन टेस्ट करने। तो चलो, वो कैसा वॉइस सुनाई देगा आप कमेंट में ज़रूर बोलिएगा। हेलो गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ का नज़ारा कितना खूबसूरत दिख रहा है। अभी बादल का नज़ारा देखिए गाइस। तो गाइस, आप देख सकते हैं अभी हेडफोन लगा के मैं वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वॉइस कितना फ़र्क आ रहा है आप देख सकते हो गाइस, विदाउट हेडफोन और हेडफोन। तो आप देख सकते हैं गाइस, विदाउट हेडफोन थोड़ा अच्छा नहीं आता है, लेकिन हेडफोन लगा के थोड़ा वॉइस साफ सुन रहा है। तो चलते हैं आगे। गाइस, अभी आप देख सकते हो, अभी हम विदाउट हेडफोन का वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है और आपको वॉइस कैसा सुनाई दे रहा है गाइस, सब कोई कमेंट करना। हेडफोन लगा के कितना अच्छा सुनाई देता है और विदाउट हेडफोन, विदाउट माइक, यानी कि वॉइस सुनाई नहीं देता है अच्छा जितना हेडफोन लगा के सुनाई देता है। इतना अच्छा बादल छाया हुआ है, देख सकते हो गाइस। होप्टी गार्डन का नज़ारा देखो गाइस, होप्टी गार्डन का नज़ारा कितना खूबसूरत दिख रहा तो गाइस, वीडियो को यहाँ तक देख चुके हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब, लाइक शेयर कर दो गाइस, इतना तो बनता है। और नहीं हो चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना गाइस चैनल को। फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।